ये एक लंबा रूट है, एक शॉर्टकट है, कौन सा लेना है? दिस लुक्स एडवेंचरस। ओके, तुमने लिया था शॉर्टकट? शॉर्टकट नहीं था तो शॉर्टकट। अच्छा, पीछे पूरा बड़े दिख रहा है यहाँ से। तो आज हम जा रहे हैं ब्रे, जो कि है साउथ साइड ऑफ डबलिन। ब्रे आता है एक विक्लो काउंटी में। विक्लो काउंटी डबलिन के पास वाली काउंटी है। काउंटी का मतलब ये समझ लो कि जैसे हमारा इंडिया है, उसमें स्टेट्स होते हैं, तो काउंटीज़ डिफरेंट होती है। जैसे एक स्टेट से दूसरा स्टेट डिफरेंट होता है। तो हम ब्रे जा रहे हैं, जो कि विक्लो काउंटी में आता है। विच काउंटी इज़ ऑल्सो कॉल्ड गार्डन ऑफ आयरलैंड, बिकॉज वहाँ पे बहुत सारे पेड़ है, पहाड़ है। तो आज हम वहाँ से ब्रे से एक ग्रे स्टोन का एक क्लिफ वॉक है, जो कि बहुत ही सीनिक है, बहुत सुंदर है। तो हम वो वॉक करेंगे और इट्स काइंड ऑफ अ हाइक। वहाँ पे जाके आपको सिखाएंगे कैसा व्यू है और कितना ब्यूटीफुल है। सो स्टे ट्यून्ड एंड विल कीप पोस्टेड। सी यू देयर। ब्रे वाली है ना? हम पहुंच गए ब्रे स्टेशन और यहाँ से अभी आपको क्रॉस करके ब्रे टाउन में जाना है, जो कि वहाँ पे एक बीच है मेनली, तो ब्रे का और उनका टाउन है जहाँ पे पब्स हैं, रेस्टोरेंट्स हैं। वहाँ जाएंगे, फिर वहाँ से जो सामने इधर तो सामने पहाड़ दिख रहा है ना पीछे की साइड, वहाँ पे वो ब्रे हेड है जहाँ पे हमको हाइक करके ऊपर जाना है। फिर ग्रे स्टोन की एक वॉक है, क्लिफ वॉक है, वो हम करेंगे। तो वहीं चलते हैं। वो ऊपर टॉप दिख रहा है ना, पहले तो ये वॉक करके ऊपर टॉप तक जाना है, ठीक है? और उसके बाद में वहाँ से ग्रे स्टोन्स की 7 किलोमीटर की वॉक है। सच में? हाँ, और फिर 7 किलोमीटर बाद में वापस 7 किलोमीटर आना है। कैसा लग रहा है? मज़ा आ रहा है? मज़ा आ गया ना? और वहाँ ऊपर पहुँचने के बाद में हम देखेंगे कि कैसा लग रहा है, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा कपड़े हैं नहीं। तो वापस आ सकते हैं। तो हम देखेंगे कि वहाँ से वापस आना है या ग्रे स्टोन जाना है। हाँ, ठीक है? कोई भी कभी पास में नहीं ले जा सकते हो मुझे। पास में ही है, पास में ही है। हाँ, अच्छा। इससे ज़्यादा पास कुछ नहीं है। तो चलो, हमारी हाइकिंग ऑलमोस्ट स्टार्ट हो गई है, तो लेट्स गो। कैसा लग रहा है? मत पूछो। अभी तो शुरुआत ही हुई है। लोग यहाँ कुत्तों को भी लेके आए हैं, देखो हाइक पे। थोड़ा स्लिपरी है क्योंकि शायद बारिश हुई थी और यहाँ पानी भी जा रहा है, ऊपर पहाड़ों से आ रहा है। ये एक लंबा रूट है, एक शॉर्टकट है, कौन सा लेना है? दिस लुक्स एडवेंचरस। ओके, देखते हैं। तुम अभी से लड़खड़ाने लगे।
देखते हैं आइडिया ठीक रहता है कि नहीं है। डिसीजन तुम्हारा। कितने अलर्ट हैं। वो तुमको बता रहे हैं ऐसे भागना चाहिए। Keep going. Yeah. Slow and steady. Keep going. Go. बैठना नहीं है, बैठना नहीं है। बैठोगे तो पैर में आ जाएंगे क्रैम्प्स। इट्स सो नाइस। बीच में रोना आ रहा है ना, तो हंस लो। इसलिए तो हंस रहे हो। तुमने लिया था शॉर्टकट। ये शॉर्टकट नहीं था, तो वो शॉर्टकट था। अच्छा, But Dad, he made a order. सॉरी। You're okay, no worries. सच नाइस वॉक। मज़ा नहीं आ रहा, इतने सुंदर फूल है। देखो, ये देखो पीछे, पीछे देखो। Wow, it's beautiful, but the walk is difficult. I had two. बस आधा किलोमीटर और है, आधा किलोमीटर और। बस पहुंचने वाला है। देखो पहुंच गया ना, ये देखो दिख रहा है। How are you feeling? Feeling good. Feeling good? Yeah, come down. हाँ? उल्टी तो नहीं आ रही? पैर दर्द हो रहा है? रात को होंगे। अभी कैसा लग रहा है? वहाँ से मैं आई हूँ। कहाँ से आए हैं दिखा? दूर से। अच्छा, वहाँ से। मतलब ये व्यू देख के मज़ा आ जाता है। एक तो लगने लगता है कि हाइक करने का जो रिजल्ट है, विच इज़ सो ब्यूटीफुल। You're doing very good, shabash. Keep going. Sorry, no. अभी हम वहाँ से जो है ना क्रॉस दिख रहा है, वहाँ पे पहुँचने के बाद वहाँ से 7 किलोमीटर का वॉक है। वहाँ पहुँचने के बाद ऐसा है कि तुम्हारी एनर्जी डबल हो जाएगी। उनको लगेगा कि वापस मैं चढ़ सकती हूँ उतना, कितना मज़ा आएगा। ठीक है, बस देखो वहाँ तक। वाटर ब्रेक।
We've done it. Good job. थोड़ा विंडी है यहाँ पे, हवा ठंडी है। कैसा लग रहा है? मजा आ रहा है। मजा आ रहा है? I mean, yeah, I did it. You did it. Good job. यहाँ से एक बार व्यू दिखा देते हैं। नीचे पूरा ब्रे दिख रहा है यहाँ से। बोला था ना मैंने, मजा आएगा। मजा आया। हैं? हाँ, तो अभी जस्ट हमने अपनी हाइकिंग फिनिश किया और मतलब मज़ा आ गया। एक तो हम अंडर प्रिपेयर्ड थे थोड़ा क्योंकि हमने जैकेट्स नहीं लिए, बट लकीली इतनी ठंड नहीं पड़ी जितनी हमको लग रहा था, और बारिश भी नहीं हुई क्योंकि हम बारिश के लिए भी प्रिपेयर नहीं थे। तो वेदर सपोर्टेड, लेकिन मतलब मज़ा आया वॉक करने में। मतलब 7-8 किलोमीटर की तो है हाइक। ओवरऑल इट वाज रियली गुड। तो हम मतलब ये ग्रे टू ग्रे स्टोन का 2 पार्ट में बनाएंगे। एक तो हम आपको मतलब अपना जो भी हमारा क्लिप वॉक है वगैरह वो पूरा दिखा देंगे, और एक छोटा सा वीडियो हम ग्रे स्टोन्स का जो छोटा सा टाउन है, मतलब बहुत ही स्मॉल टाउन है बट इसका एक बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग वाइब है, तो उसका एक वीडियो बनाएंगे ताकि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो दैट वाज इट आई गेस। वी हैड अ रियली नाइस डे। अभी हम यहाँ पे से वापस से डार्ट लेके डबलिन जाएंगे और वहाँ पे थोड़ा चिल करेंगे। So, stay tuned for the next part in which you will watch Greystone, which is a sweet little town in Wicklow. See you.